इंसान अपनी पीड़ा तो बयां कर सकता है, लेकिन बेजुबान जानवर बोल नहीं सकता। लॉकडाउन के हालात में मेदिनीनगर शहर में घूम रहे जानवर भी इन दिनों भूख से बेहाल है। लॉकडाउन के दौरान आनंद मार्ग संस्था के पीसीए एपी ने पूरा ख्याल रख रहे हैं ताकि कोई भी जानवर भूखा नहीं रहे। मेदिनीनगर शहर में लगातार पीसीएपी की टीम के द्वारा शहर में घूम रहे जानवरों को बिस्किट, रोटी, गुड़, पेडिग्री भरपूर मात्रा में खिलाया जा रहा है। आज इस कड़ी में संस्था की महिला मेंबर द्वारा शहर में घूम घूम कर बेजुबान जानवरों को खाना खिलाया। पीसीएपी के सदस्य ने बताया कि लॉकडाउन के दौरान शहर में जितने भी छोटे बड़े होटल, रेस्टोरेंट सभी बंद हैं, जिस कारण गाय, बैल, कुत्तों को खाने की कमी हो गई है। इस वजह से संस्था द्वारा पूरा ख्याल रखा जा रहा है। लॉकडाउन के दौरान इंसानों को तो खाना मिल ही जा रहा है संस्थाओं से, तो वो बेजुबान जानवरों का क्या होगा, जो मतलब वो तो कुछ बोल नहीं सकते हैं। हम लोग वो एरिया कवर कर रहे हैं जहाँ पे इंसानों का पॉपुलेशन कम है, पर ऑलमोस्ट पूरा शहर ही कवर कर रहे हैं। कुत्ते, बिल्ली, गाय, बैल, इन जानवरों को हम लोग हर दिन पीकैप का हर सदस्य अपने अपने ढंग से खिला दे रहा है। मैं आज अपने महिला मेंबर्स लोग के साथ, पीकैप की महिला मेंबर्स लोग के साथ घूम के आज खाना खिलाई हूँ। काम कठिन होता है, कड़ी धूप में संघर्ष होता है हम लोग का, पर हाँ, हम लोग काम रोकते नहीं हैं। और किसी दिन कम भी रोटी हो तब भी हम लोग खिलाते हैं। ट्राई करते हैं कि हर एक पेट भरे, बस यही हम लोग का लक्ष्य है, किसी को भूखा नहीं सोने देना। और आज हम लोग गरीब लोगों को भी बांटे हैं, तो इस बात का अच्छा लग रहा है और होप करते हैं कि बाकी लोग भी इस चीज़ से प्रेरित हों और वो भी अपनी तरफ से कुछ काम करें।